मित्रों, ये वीडियो स्टीम वेपोराइजर के लिए है। आजकल कोरोना के टाइम में सब डॉक्टर स्टीम इनहेलेशन की सलाह देते हैं, इसलिए सब लोग स्टीम वेपोराइजर खरीदते हैं। जिसके पास स्टीम इनहेलर नहीं है वो बर्तन में पानी उबालने के बाद टेबल पे उसको शिफ्ट कर रहे हैं, लेकिन इसमें सेफ्टी का प्रॉब्लम होता है, इसलिए सब लोग स्टीम वेपोराइजर खरीदते हैं। अभी मार्केट में 300-400 रुपये का जो स्टीम वेपोराइज़र मिलता है वो उसमें बहुत चीप प्लास्टिक यूज़ किया होता है, इसलिए जब स्टीम निकलती है तो उसके साथ में बदबू आती रहती है, प्लास्टिक की बदबू आती रहती है जो नुकसान करने की संभावना है। मैंने भी ऐसा चीप प्लास्टिक का वेपोराइज़र 300-400 रुपये में ख़रीदा था, वो वेस्ट है। अभी मैंने एक अपस्केल मेक का स्टीम वेपोराइज़र खरीदा है जिसमें एबीएस प्लास्टिक की टैंक है, इसलिए प्लास्टिक की बदबू आती नहीं है, बहुत स्टाइलिश है। स्टीम के लिए 80 ml प्योर वाटर या डिस्टिल वाटर भरने का होता है जो 10-12 मिनट तक कंटिन्यूस स्टीम देती है, टेम्परेचर भी प्रॉपर होता है और स्टीम वेंट छोटा होने से डायरेक्ट फेस पे स्टीम आती है। आपको स्टीमर टॉवेल से कवर करने की ज़रूरत नहीं है। वाटर टैंक में से वाटर खलास हो जाता है तो ऑटो स्विच ऑफ की फैसिलिटी है और स्टीम स्टेरिलाइज करने के लिए इसमें यूवी लैम्प भी है। बहुत अच्छा छोटा सा यूनिट है। देखते हैं कि स्टीम वेपोराइज़र कैसा है। ये अपस्केल मेक का फेशियल स्टीमर वेपोराइज़र है। मैंने अमेज़ॉन लिंक डिस्क्रिप्शन में रखी है, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। ये इसका बॉक्स है, स्टाइलिश डिज़ाइन वाला बॉक्स है। यूनिट भी बहुत स्टाइलिश और छोटा है, हैंडी है। ये इसका फ्रंट व्यू है। ये ऑन ऑफ स्विच है। ये वाटर टैंक है। ये वाटर टैंक एबीएस प्लास्टिक की है। प्लास्टिक बहुत अच्छा है, इसलिए इसमें से स्टीम निकलने वक्त बदबू आती नहीं है। ये मेन यूनिट है। ये स्टीम वेंट है जो बहुत छोटा होने से स्टीम डायरेक्ट फेस पे आती है। ऑन ऑफ स्विच में ऑटो कट ऑफ है, पानी खाली हो जाए तो ऑटो स्विच ऑफ हो जाता है। ये वाटर टैंक में प्योर वाटर या डिस्टिल वाटर 80 ml भरने का होता है। 80 ml कैपेसिटी है जो 10-12 मिनट के लिए सफिशेंटली हॉट स्टीम देती है। ये लीड टाइट करने के बाद उसको यूनिट में फिट करने का है जब तक क्लिक ना हो। बाद में उसको प्लग डाल के स्विच ऑन करने का है। विदिन 30 to 40 सेकंड में स्टीम आनी शुरू हो जाएगी, सफिशेंटली हॉट होती है और आप इजीली 10-12 मिनट के लिए इनहेलेशन कर सकते हैं। ये वीडियो कंपनी ने रखा है, इसमें स्टीम फ्लो बहुत ज़्यादा है, इतना मैंने देखा नहीं है, लेकिन सफिशेंटली फ्लो आता है और हॉट भी बराबर है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।